Last lecture, we have studied about the individual demand and the market demand. Individual demand किसको कहते हैं? Demand by an individual buyer is called as an individual demand. And market demand means what? Demand by all the buyers in the market. Market में जिनके जितने भी buyers हैं, उनकी जो total demand है, that total demand is called as an market demand. Today we are going to study about the types of demand. The types of demand में first हम देखेंगे. So these are the types of demand. Five types है. Direct demand, indirect demand, complementary demand, composite demand, and competitive demand. First, we will see what is the direct demand. When the goods are demanded directly to satisfy their own want or for the self-consumption purpose. Demand for such a commodity is called as an direct demand. When goods are demanded directly for the consumption. Okay. इसका मतलब क्या होता है कि अगर हम लोग कोई भी कमोडिटी कंजम्पशन के लिए डिमांड कर रहे डिमांड फॉर सच अ कमोडिटी is called as an direct demand. Now, which are the goods we are demanding for the self-consumption purpose? The self-consumption के लिए हम लोग कौन कौन से commodities demand करते हैं? We demand books, dresses, watch, mobile phone, laptop, food. All these commodities we are using for self consumption purpose to satisfy our own want. So demand for such a commodity is called as an direct demand. Jo commodities hum log khud ke purpose ke liye khud ke consumption ke liye demand karte hain, so aise commodities ki jo demand hai usko hum log kya kahenge? Direct demand. The next type of demand, direct के opposite क्या आएगा? Indirect. Now, what is the indirect demand? Same way we will define when the goods are demanded, not for consumption but for the production, further production. Then the demand for such a goods. Okay, when the goods are demanded. Not for the consumption, but for the further production. The demand for such a commodity is called as indirect demand. Indirect demand means what? Jo goods hum log consumption ke liye nahi, kiske liye demand kar rahe? For the further production. Not for consumption, but for the further production. Demand for such a goods. Are called as an indirect demand. We can take the example of raw material. अभी production के लिए हम लोग कौन कौन सी चीजें demand करते हैं? Raw material लगता है, labor और electricity और fuel. Demand when the demand for such a commodity is called as an indirect demand. कौन कौन से goods हम लोग production के लिए use करते हैं? Labor, capital, raw material, electricity, fuel. तो इन चीजों की जो demand है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Indirect. तो demand for such commodity is called as an indirect demand.
ये कमोडिटीज हम लोग किसके लिए यूज करते हैं? प्रोडक्शन पर्पस के लिए. ये कमोडिटीज है हम लोग किसके लिए यूज करते हैं? फॉर द पर्पस ऑफ प्रोडक्शन. डिमांड फॉर सच अ कमोडिटी इज कॉल्ड एज एन इनडायरेक्ट डिमांड. द नेक्स्ट टाइप ऑफ डिमांड. ओके, और नेक्स्ट टाइप क्या है? दैट द नेक्स्ट टाइप ऑफ डिमांड इज जॉइंट डिमांड. तो अभी जॉइंट डिमांड किसको कहेंगे? व्हेन द टू गुड्स. ओके, जॉइंट डिमांड को कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड भी कहते हैं. तो व्हाट इज द जॉइंट डिमांड और द कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड? व्हेन द टू गुड्स आर डिमांडेड जॉइंटली. जब दो कमोडिटीज हम लोग एक साथ डिमांड कर रहे हैं किसके लिए? टू सेटिस्फाई द सिंगल वांट. When two goods are demanded jointly to satisfy the single want, the demand for such a commodity is called as a joint demand. अभी एक want पूरी करने के लिए हमको दो commodities एक साथ required है, एक साथ demand करना पड़ रहा है. तो ऐसे commodity की जो demand है उसको हम लोग क्या कहेंगे? Joint demand. Now which are such a commodities? We can say that car and fuel. Okay, car and fuel. Car है हमारे पास. तो अभी car purchase किया तो उसके लिए fuel, petrol भी लगेगा. Without petrol we cannot use the car. So these two goods are demanded jointly. ये दोनों goods हम लोग एक साथ demand कर रहे हैं to satisfy the single want. तो कार एंड पेट्रोल, डिमांड फॉर कार एंड पेट्रोल कैन बी कॉल्ड एज अ जॉइंट और द कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड. वी कैन गिव द अनदर एग्जांपल, वी कैन टेक द अनदर एग्जांपल. जैसे इंक एंड इंक पेन. हमने पेन परचेस किया तो उसके लिए इंक भी लगेगी, या पेन परचेस किया रिफिल लगेगी. वी आर डिमांडिंग टू कमोडिटीज एट अ टाइम. यानी कि डिमांड फॉर इंक एंड इंक पेन इज ऑल्सो द जॉइंट और द कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड. विदाउट इंक पेन हैज नो यूज. देयरफॉर वी आर परचेसिंग बोथ द कमोडिटी एट अ टाइम, रिफिल पेन एंड रिफिल. द नेक्स्ट टाइप ऑफ डिमांड इज कंपोजिट डिमांड. नाउ व्हाट इज द कंपोजिट डिमांड? अभी कंपोजिट डिमांड किसको कहते हैं? व्हेन द सिंगल कमोडिटी इज डिमांडेड टू सेटिस्फाई सेवरल वांट. अभी जब एक कमोडिटी हम लोग डिमांड कर रहे हैं टू सेटिस्फाई द सेवरल वांट, हमारी कई सारी जरूरतें पूरी करने के लिए. अगर हम लोग एक कमोडिटी, सिंगल कमोडिटी डिमांड कर रहे हैं, देन डिमांड फॉर सच अ कमोडिटी is called as a composite demand. तो ऐसे कमोडिटी की जो डिमांड है is called as a composite demand. Okay? तो अभी ऐसे कौन सी कमोडिटी है, यानी कि हम लोग एक कमोडिटी जो हमारी सभी जरूरतें, कई सारी जरूरतें पूरी कर रही है. We can take the example of electricity. अभी electricity का example ले सकते हैं, because इलेक्ट्रिसिटी सेटिस्फाइज इज अवर सेवरल वॉन्ट. अभी इलेक्ट्रिसिटी का यूज किसके लिए होता है? लाइट के लिए. फैन यूज कर सकते, वॉशिंग मशीन. देन इलेक्ट्रिसिटी इट इज ऑल्सो यूज फॉर आयरनिंग. ओके, तो यानी कि इट हैज सेवरल यूज. यानी कि एक कमोडिटी हमारी कई सारी जरूरतें पूरी करती है. डिमांड फॉर इलेक्ट्रिसिटी इज कॉल्ड एज एन कंपोजिट डिमांड. और एग्जाम्पल हम लोग कंपोजिट डिमांड के लिए क्या दे सकते? तो
तो अभी कंपोजिट डिमांड के लिए वी कैन टेक द एग्जांपल ऑफ कोल. हम लोग कोल का भी एग्जांपल ले सकते हैं. तो अभी कोल कैन बी यूज्ड फॉर द सेवरल पर्पजेस. तो अभी कोल कई सारे पर्पज के लिए यूज होता है. जैसे इट कैन बी यूज फॉर आयरनिंग. कोल आयरनिंग के लिए भी यूज होता है. कोल कैन बी यूज फॉर इन द फैक्ट्रीज एज अ फ्यूएल. तो फैक्ट्रीज में भी उसका यूज होता है. देन इट कैन बी इट इज ऑल्सो यूज इन रेलवे इंजिन. तो रेलवे इंजिन में भी कोल का एज अ फ्यूएल यूज होता है. तो देयरफॉर डिमांड फॉर कोल इज ऑल्सो द कंपोजिटिव. कोल की भी डिमांड कैसे है? कंपोजिट डिमांड. तो देर आर सेवरल कमोडिटीज. जैसे वी कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ वॉटर. तो अभी वॉटर पानी पानी का भी पानी वॉटर ऑल्सो सेटिस्फाइज इज अवर सेवरल वॉन्ट. देयरफॉर द डिमांड फॉर वॉटर इज ऑल्सो द कंपोजिट डिमांड. क्लियर. द नेक्स्ट टाइप ऑफ डिमांड. The next type of demand, that is a competitive demand. Now, what is a competitive demand? Competitive demand means what? When a demand for commodity, when a demand for one commodity compete with its substitute, यानी कि एक का demand दूसरे कमोडिटी की डिमांड से कॉम्पीट कर रहे हैं. तो डिमांड फॉर सच अ कमोडिटी इज कॉल्ड एज एन कॉम्पिटिटिव डिमांड. यानी कि एक कमोडिटी की डिमांड अगर दूसरे कमोडिटी की डिमांड से अगर कॉम्पीट करती रहेगी. अब ये कभी होता है? इन केस ऑफ सब्स्टिट्यूट. तो डिमांड फॉर सब्स्टिट्यूट गुड्स, अगर टू कमोडिटीज आर सब्स्टिट्यूट गुड्स, then demand for such a goods compete with the another goods. So therefore the demand for substitute is called as the competitive demand. Okay, so competitive demand means what? Ek ka demand agar dusre commodity ki demand se compete karta rahega to aisi demand ko hum log competitive demand kehte hain. Okay, demand for substitute. जैसे अभी वी कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ टी एंड कॉफी. अभी टी एंड कॉफी के मामले में इन केस ऑफ टी एंड कॉफी इफ डिमांड फॉर कॉफी इंक्रीज है, तो अभी मार्केट में कॉफी की डिमांड अगर बढ़ गई देन व्हाट विल हैपन टू द डिमांड फॉर टी. तो टी की डिमांड क्या होगी? द डिमांड फॉर टी विल डिक्रीज. तो अगर कॉफी की डिमांड बढ़ेगी तो डेफिनेटली वी आर नॉट परचेसिंग टू कमोडिटीज एट अ टाइम. डेफिनेटली डिमांड फॉर कॉफी विल डिक्रीज. ओके, तो इफ द डिमांड फॉर टी इंक्रीज डिमांड फॉर कॉफी विल डिक्रीज और वाइस वर्सा. देन शुगर एंड जैगरी. ओके, तो अभी इफ द पीपल स्टार्टेड गिविंग द प्रेफरेंस टू द जैगरी दे विल नॉट परचेस द शुगर. तो इन दिस वे दैट एक की डिमांड, यहाँ पे एक की डिमांड दूसरे की डिमांड को कॉम्पीट करे. क्लियर. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द डिमांड. क्लियर द टाइप्स ऑफ डिमांड. यस आदित्य, यू वॉन्ट टू से समथिंग? तो ये टाइप्स है कॉम्पिटिटिव डिमांड के. नाउ हियर we had given some example. अभी यहाँ पे कुछ examples दिए. Sir, जैसे one table is given and you have to find out the
टाइप्स ऑफ डिमांड, तो आपको टाइप्स ऑफ डिमांड यहाँ पे एग्जांपल में लिखना। जैसे डायरेक्ट डिमांड, तो अभी डायरेक्ट डिमांड में डायरेक्ट डिमांड का एग्जांपल क्या आएगा, वी कैन राइट ओवर हियर। अभी डायरेक्ट डिमांड के लिए वी कैन राइट एनीथिंग। डायरेक्ट डिमांड मीन्स व्हाट, एनीथिंग वी आर यूजिंग फॉर कंजम्पशन पर्पस। जो भी चीज हम लोग कंजम्पशन के लिए यूज करते वो सभी चीज की जो डिमांड है उसको हम लोग क्या कहेंगे, डायरेक्ट डिमांड। कैन वी से दैट डिमांड फॉर टी, तो अभी टी की डिमांड डायरेक्ट डिमांड है क्या? यस, बिकॉज टी इज डिमांडेड फॉर द कंजम्पशन। देन बुक्स, अभी बुक्स की डिमांड डायरेक्ट डिमांड है क्या? यस, बुक्स आर ऑल्सो डिमांडेड फॉर द सेल्फ कंजम्पशन, यानी कि हम लोग उसको रीड करें, यानी कि खुद के यूज के लिए उसको डिमांड करें, परचेज करें स्टडीज के लिए। तो इसीलिए डिमांड फॉर बुक्स, पेन, पेंसिल, विच एवर द कमोडिटी वी आर यूजिंग इन अवर डे टू डे लाइफ, उन सभी कमोडिटी की जो डिमांड है वो कैसे है, डायरेक्ट डिमांड। नाउ हियर द नेक्स्ट एग्जांपल इज गिवन, क्या एग्जांपल दिया है, वर्कर्स इन कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। अभी कॉटन टेक्सटाइल के जो वर्कर्स है उनकी डिमांड कैसे आएगी, वर्कर्स यानी कि क्या हो गया, लेबर्स। तो लेबर्स की डिमांड कैसे रहती है, दैट डिमांड फॉर लेबर, कैपिटल, रॉ मटेरियल, इन सब की जो डिमांड है वो कैसे है, इनडायरेक्ट डिमांड। क्लियर, तो डिमांड फॉर लेबर ये क्या आएगा, इनडायरेक्ट डिमांड। तो डिमांड फॉर लेबर, कैपिटल, ये सब डिमांड कैसे है, इनडायरेक्ट डिमांड। नाउ जॉइंट डिमांड, अभी जॉइंट डिमांड किसको कहते हैं, व्हेन टू गुड्स आर डिमांडेड जॉइंटली फॉर सेटिस्फाइंग द सेवरल वांट। एक से ज्यादा कमोडिटीज हम लोग जॉइंटली डिमांड कर रहे इसके लिए एक वांट पूरी करने के, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, जॉइंट डिमांड। तो सेवरल कमोडिटीज सिंगल वांट, जॉइंट डिमांड। अभी जैसे प्रिपेयरिंग कॉफी, अभी हमको कॉफी चाहिए, तो कॉफी की डिमांड पूरी करने के लिए क्या चाहिए, कॉफी पाउडर चाहिए। और क्या चाहिए, कॉफी बनाने के लिए कॉफी पाउडर चाहिए। और क्या चाहिए, वी रिक्वायर्ड द शुगर। कॉफी बनाने के लिए क्या चाहिए, शुगर चाहिए, बिना शुगर के कॉफी नहीं बनेगी। देन और क्या चाहिए कॉफी बनाने के लिए, व्हाट वी रिक्वायर्ड, वी रिक्वायर्ड द मिल्क। ओके, यानी कि शुगर, बिना दूध के कॉफी बनेगी क्या, नहीं। सो वी रिक्वायर्ड द मिल्क या मिल्क पाउडर। एंड व्हाट एल्स वी रिक्वायर्ड, ओके, तो और क्या चीज चाहिए हमको कॉफी बनाने के लिए, ओके, तो वी रिक्वायर्ड द केटलर और द गैस स्टोव। तो गैस स्टोव भी लगेगा कॉफी बनाना है तो, ओके, या केटलर वो भी लगेगा। तो दैट दीज कमोडिटीज आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर द कॉफी। कॉफी कैसे बनेगी, बिना कॉफी पाउडर के नहीं बनेगी, शुगर भी चाहिए, मिल्क भी चाहिए और केटलर या गैस स्टोव चाहिए, तो बिना उसके कॉफी बनेगी नहीं। गर्म कैसे करेंगे, केटलर या तो स्टोव गैस, उससे दैट ऑल दिस थिंग आर रिक्वायर्ड टू सेटिस्फाई द दिस वन वांट। वन वांट क्या है, कॉफी, ओके, वन वांट सेवरल कमोडिटीज आर डिमांडेड। उसका अपोजिट यहाँ पे है। Now next example is given over here that CNG and petrol, pen and pencil. तो अभी ये कौन सा डिमांड आएगा, CNG and petrol, pen and pencil. So which type of the demand it is? यहाँ पे CNG और petrol क्या है, joint commodities है कि substitute है? So here CNG and petrol या pen and pencil, these are substitute goods. Okay, तो substitute goods की जो demand है तो उसको हम लोग कहते हैं competitive demand. ये कौन सा type of demand होगा, this is called as an competitive demand. Clear? So this will be the competitive, यानी कि demand
for substituting the competitive demand. तो अभी जैसे ये joint demand है, joint demand यानी कि कौन से type के commodity है यहाँ पे, these are the complementary goods, ये substitute नहीं है, ये क्या है, complementary goods. ओके, तो इसीलिए इसको हम लोग ज्वाइंट डिमांड को हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड भी कहते हैं. क्यों कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड कहते हैं? क्योंकि दीज आर द कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स. कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स किसको कहते हैं? क्योंकि एक डिमांड पूरी करने के लिए ये सभी सभी कमोडिटीज एट ए टाइम वी रिक्वायर्ड ऑल दीज कमोडिटीज. तो ये सब एक साथ परचेस करेंगे तो ही हमारी वांट पूरी होगी और ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट्री. तो इसीलिए joint demand is also called as an complementary demand. Clear? और ये जो substitute goods है इसकी demand क्या कहते हैं उसको? Competitive demand. तो demand for substitute, अब यहाँ पे कुछ भी substitute लिखा रहे, whether it is a pen, pencil, CNG और petrol या car या petrol, ये सभी क्या है? Substitute है. या Pepsi, Coca Cola, वो भी क्या है? Substitute है. तो इन सब की जो demand है वो कैसे है? कॉम्पिटिटिव डिमांड. नाउ हियर व्हाट इज रिक्वायर्ड, द नेक्स्ट एग्जांपल वी विल सी दैट मिल्क. यहाँ पे क्या एग्जांपल दिया है? मिल्क. ये एक कमोडिटी है मिल्क. मिल्क से क्या क्या चीज बनती है? दैट मिल्क कैन बी यूज्ड फॉर प्रिपेयरिंग टी. ऊपर हमने देखा कॉफी के लिए भी टी मिल्क की रिक्वायरमेंट है. ओके, देन इट इज यूज्ड फॉर प्रिपेयरिंग द कर्ड. अभी मिल्क से कर्ड यानी कि दही भी बनता है. देन मिल्क से मिल्क हम लोग ऐसे भी पी सकते गर्म करके. देन मिल्क इट इज ऑल्सो यूज फॉर प्रिपेयरिंग द स्वीट्स. यानी कि एक कमोडिटी है मिल्क, उससे हमारी कई सारी जरूरतें पूरी हो रही है. ओके, तो सिंगल कमोडिटी सेवरल वॉन्ट, इसका अपोजिट. यहाँ पे क्या हो रहा है? सिंगल कमोडिटी सेवरल वांट पूरी करे. तो ये जो डिमांड है इसको हम लोग क्या कहेंगे? दिस डिमांड व्हेन सिंगल कमोडिटी इज डिमांडेड टू सेटिस्फाई द सेवरल वांट, देन दिस टाइप ऑफ डिमांड इज कॉल्ड एज एन कंपोजिट डिमांड. इसको हम लोग क्या कहेंगे? कंपोजिट डिमांड. इट इज अपोजिट टू द कॉम्पिटिटिव डिमांड, कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड. तो सिंगल कमोडिटी सेवरल वॉन्ट, दैट इज कॉल्ड कंपोजिट डिमांड. कंपोजिट डिमांड यानी किसको कहते हैं? कि एक कमोडिटी हमारी कई सारी वॉन्ट पूरी करती है. जैसे यहाँ पे मिल्क दिया है, मिल्क से हमारी कई सारी वॉन्ट पूरी हो रही है. तो डिमांड फॉर मिल्क, तो मिल्क की डिमांड क्या है? कंपोजिट डिमांड. Clear up to this? Now, we'll see that. अभी हम लोग देखेंगे. तो is it clear? यहाँ तक clear हो गया सबको? Direct demand, जो भी हम लोग खुद के consumption के लिए कोई भी commodity खुद के लिए demand करते हैं उसको direct demand कहेंगे. यहाँ पे second में indirect demand का example दिया है. So, labor, raw material, fuel, ये सभी कैपिटल, ये सभी हम लोग किसके लिए यूज करते हैं? प्रोडक्शन के लिए. सो एनीथिंग विच इज यूज फॉर फर्दर प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज इनडायरेक्ट डिमांड. जॉइंट डिमांड या कॉम्प्लीमेंट्री डिमांड किसको कहते हैं? व्हेन सेवरल कमोडिटीज या व्हेन टू कमोडिटीज आर डिमांडेड jointly to satisfy the several want, single want, sorry, when two commodities are demanded jointly to satisfy the single want, then demand for such a commodity is called as a joint demand. Then next example हमने देखा CNG and petrol, pen and pencil, all these are the substitute. Okay, ये substitute है.
तो डिमांड फॉर सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट की डिमांड कैसे रहती है? डिमांड फॉर सब्स्टिट्यूट इज कॉम्पिटिटिव डिमांड, यानी कि सब्स्टिट्यूट की डिमांड कॉम्पिटिटिव रहती है, क्योंकि एक की डिमांड दूसरे कमोडिटी की डिमांड को कॉम्पीट करती है। एक की डिमांड बढ़ेगी देन डिमांड फॉर अनदर कमोडिटी विल डिक्रीज, क्लियर? तो डिमांड फॉर सब्स्टिट्यूट इज कॉम्पिटिटिव डिमांड। देन लास्ट एग्जाम्पल में हमने देखा एक कमोडिटी इट सैटिस्फाइज अवर सेवरल वांट, तो ये कैसे डिमांड है? दिस इज अवर कंपोजिट डिमांड। क्लियर अप टू दिस? नाउ इफ एनीबडी इज हैविंग अ डाउट यू कैन आस्क द डाउट, किसी को कुछ डाउट रहेगा तो पूछ सकते। You can raise the hand if you are having any doubt. You can raise your hand. Yes, Nikita. Sir, unit में कितने chapters रहेंगे? दो lesson. Unit में? दो lesson रहेंगे. First two. First and second. यूटिलिटी और इंट्रोडक्शन टू माइक्रो इकोनॉमिक्स। ओके सर, थैंक यू सर।